हेलो गाइस, माय नेम इज़ उदयवीर सिंह और मैं यूट्यूब पे आज नया हूँ और मैं आपको दिखाऊंगा अपनी पहली वीडियो। टुडे आई एम अनबॉक्सिंग i7s TWS एयरपॉड्स एंड बोAt रग्बी स्पीकर। तो आज मैं आपको दिखाता हूँ। ये मैं अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ। ये देखिए, ये हमारे पॉड्स, ये पैकिंग है, ये देखो। अब इसको बाहर निकालूंगा। ये देखिए, ये आ गए हमारे पॉड्स बाहर। ये देखिए, ये हैं हमारे पॉड्स। दिखने में अच्छे लग रहे हैं, खोल कर देखते हैं। ये देखिए, ये हमारे पॉड्स हैं अंदर, और ये इसका चार्जिंग का बटन है। ये देखिए, यहाँ से चार्जिंग शुरू हो जाती है। कूल मोड है इसमें। और ये देखिए, अच्छे हैं। और अब मैं आपको दिखाता हूँ। इनका मैंने रिव्यूज़ देखे से अच्छे हैं, काफ़ी अच्छे हैं। और अब हम देखते हैं हमारा बोAt रग्बी स्पीकर। ये बहुत बड़ा स्पीकर है, पार्टी स्पीकर है ये देखिए। अब हम खोलेंगे अपना स्पीकर। ये देखिए, यहाँ से मैंने टेप अनबॉक्स कर ली है, अपनी खोल ली हुई है। और ये देखिए, और ये लगी, हमने खोल लिया अपना स्पीकर। ये देखिए, इसके बाद लगा एक प्लास्टिक का ये। और अब हम निकालेंगे स्पीकर। ये देखिए, स्पीकर देखने में भी अच्छा लग रहा है, बोAt लिखा हुआ। ये देखिए, अच्छा लग रहा है स्पीकर। ये देखिए, इस पे वॉल्यूम हाई, ऑन, लो, ये कॉल रिजेक्ट करना, आंसर करना यहाँ से। इसके रिव्यूज़ बहुत अच्छे हैं। मैंने सुना इसकी आवाज़ बहुत अच्छी है। ये देखिए, ये इसके साथ ऑक्स वायर भी मिली है। ये हमारा डाटा केबल। मेरे पास एक फ़िलिप्स का भी स्पीकर है, पर उसमें मेमोरी कार्ड स्लॉट है, इसमें मेमोरी कार्ड स्लॉट नहीं है। ये फुल डीजे स्पीकर है, पार्टी स्पीकर है। और देखते हैं इसमें क्या क्या है। ये देखिए, बोAt। और अब ये देखिए, बोAt रग्बी। ये देखिए इसके फीचर्स। रॉक ब्लूटूथ स्पीकर, पावर 10 watt हाई fidelity sound, twin speaker for stereo sound, passive radiator for super bass with inbuilt microphone for calls, up to 8 hours of battery backup। इसकी बैटरी भी 1800 mAh है, मैंने गूगल पे देखा था। ये देखिए, ये था हमारा स्पीकर। ये बहुत कमाल का स्पीकर है, अच्छा है, दिखने में भी हैवी है। So friends, if you like my video, please like, share and subscribe. Thank you. Bye bye.